हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको आयुर्वेदिक के पेशे से जिन लोगों को सोर थ्रोट और रनी नोज़ यानी जो गला हलक थ्रोट यानी टॉन्सिलाइटिस वाली एरिया होता है उसमें सूजन आना और साथ ही साथ कोल्ड एंड कफ की परेशानी होना यानी नाक बहना। क्योंकि ये सीज़न ऐसा है कि एक तो बरसात का टाइम ख़त्म हो रहा है और मौसम चेंज हो रहा है। इसमें मौसम में क्या हो रहा है, जब बारिश हो रही है तो हल्की सी ठंडक हो जा रही है और धूप आ रही है तो बहुत तेज़ी से धूप आ जा रही है। तो बॉडी का टेम्परेचर बहुत तेज़ी से ऊपर जा रहा है, बहुत तेज़ी से नीचे जा रहा है। और साथ ही साथ जितनी एरिया में नमी ह्यूमिडिटी आई हुई है वो ह्यूमिडिटी जब सूख रही है तो उसका जो इन्फेक्शन है वो हवा के थ्रू नाक से अपने बॉडी में एंटर कर जाता है। ये सब चीज़ें होती हैं। और कुछ जहाँ पे ज़रूरत से ज़्यादा नमी होती है तो उसमें थोड़ा टाइम लगता है सूखने में, तो वहाँ पे नमी की वजह से फंगल इन्फेक्शन की बढ़ जाता है, वायरल के थ्रू वो बॉडी में एंटर कर जाता है। तो रीज़न तो बहुत सारे होते हैं और इसमें है कि जो मौसम चेंज होने की वजह से फ़ीवर भी आ रहा है, गले में थोड़ी सी सूजन आ रही है, फिर उसके बाद गले में दर्द हो जा रहा है, फिर खाना निगलना मुश्किल हो जा रहा है और ज़ुकाम पकड़ ले रहे हैं, साथ ही साथ फिर फीवर बढ़ जा रहा है। तो एक साथ बहुत सारे सिम्टम आ जा रहे हैं। फिर फीवर जो है कभी तेज़ हो जा रहा है, कभी हल्का हो जा रहा है और मतलब बॉडी में पूरे में दर्द हो जा रहा है, लेटे रह रहे हैं। और जो ये मौसम में क्या हो रहा है कि अगर ज़्यादा भीड़ भाड़ एरिया में जा रहा है तो कंजेशन हो जा रही है और ह्यूमिडिटी बढ़ने की वजह से सही से बॉडी में ऑक्सीजन नहीं पहुंच पा रही है। क्योंकि नमी ज़्यादा है तो बॉडी में जो एयर प्रॉपर जानी चाहिए वो नहीं पहुंच रही है, ह्यूमिडिटी के साथ पहुंच रही है। तो कुछ लोगों को फिर लंग्स कंजेशन की प्रॉब्लम होने लगती है। तो अभी जो मैं आपको ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ, सोर थ्रोट प्लस रनी नोज़ का ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ, जो दोनों की प्रॉब्लम साथ हो रही होती है। ठीक है, इस चीज़ का जो ट्रीटमेंट करने के लिए ज़रूरत होगी आपको डॉक्टर टेप की, पेपर टेप की, किसी मेडिकल या सर्जिकल की शॉप से ले लीजिएगा। 1/2 इंची का टेप है, स्किन फेल्ड टेप है, कोई ऐसे टेप नहीं यूज़ करिएगा, ध्यान रखिएगा। ठीक है, जिन्होंने कोर्स करा उन्हें ये पता है कि आयुर्वेदिक के पेशे में यूज़ होती है बियोल मैग्नेट, जो एक तरफ से येलो होती है और एक तरफ से वाइट होती है। ठीक है, टोन सीडर का काम करती है, प्लस माइनस एनर्जी होती है, नॉर्थ पोल साउथ पोल। ये बियोल मैग्नेट ह्यूमन बॉडी के एक्यूप्रेशर पॉइंट को स्टिमुलेट करने के लिए और बैलेंस करने के लिए बनाई गई है। इसमें पावर जो दी गई है ह्यूमन बॉडी के एक्यूप्रेशर पॉइंट को स्टिमुलेट कर सकेगा, बैलेंस कर सकेगा। ठीक है, कोई और सी मैग्नेट नहीं यूज़ करेगा, ध्यान रखिएगा। अब जिनके पास बियोल मैग्नेट नहीं है या अरेंजमेंट करना चाहते हैं तो उनके लिए ये सॉल्यूशन है, हर घर में मेथी दाना मिल जाता है। मेथी दाना एक्यूप्रेशर का काम करता है, प्रेशराइज करता है पॉइंट को। और फ़र्क इतना होता है कि मेथी दाने को डेली नए सीड्स लगाना पड़ता है और ये जो होता है अगर गीला हो गया तो उसको निकाल के हटा दीजिए, फिर नया मेथी दाना लगा लीजिए। बियोल मैग्नेट में गीला होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस निकल कर नहीं गिरना चाहिए, ध्यान रखना पड़ता है। पॉइंट जो मैं बताने जा रही हूँ TCM के बताने जा रही हूँ, जिधर TCM पढ़े हैं वो लोग समझ जाएंगे, बाकी लोग लोकेशन देख करके पॉइंट लगा लीजिएगा। TCM बियोल मेरिडियन का चार्ट आपको ऑनलाइन गूगल सर्च करने पर ईजिली मिल जाएगा। TCM बियोल मेरिडियन का अकॉर्डिंग पॉइंट हाथों में आते हैं, बायलेटरल दोनों हाथों में आगे पीछे रहेंगे। ठीक है, अब लोकेशन जो मैं बता रही हूँ उसमें कलर नहीं लगाइएगा, मैंने मार्क करके बताई है। उसमें या तो आप लोकेशन देखिए ध्यान से और फिर उसको ऑब्जर्व करने के बाद ही पॉइंट उस पर या तो बियोल मैग्नेट लगाइए, मेथी दाना लगाइए। देखिए 2 पॉइंट हमारे इंडेक्स फिंगर में फ्रंट साइड थंब की तरफ को आएंगे। ये देखिए हमारे मिडिल जॉइंट है, मिडिल जॉइंट से थोड़ा अपर जॉइंट की तरफ मूव करेंगे तो ये पॉइंट आ जाता है लंग्स का 6 LU6। और दूसरा पॉइंट जो आएगा LU7, ये अपर जॉइंट से थोड़ा सा नीचे को मूव करेंगे तो ये पॉइंट आ जाएगा। ठीक है, दोनों ही पॉइंट थंब की साइड आएंगे, ये लंग्स की मेरिडियन है। अब देखिए इसी इंडेक्स फिंगर में लंग्स लार्ज इंटेस्टाइन की मेरिडियन थंब साइड आती है। तो देखिए लार्ज इंटेस्टाइन का जो पॉइंट आता है अपर जॉइंट से थोड़ा नेल साइड मूव करेंगे तो लार्ज इंटेस्टाइन का 4 आ जाता है और जो मिडिल जॉइंट पे पॉइंट आता है लार्ज इंटेस्टाइन का 11 आ जाता है। 2 पॉइंट ये हो गए। ठीक है, फिर जिनको फीवर हाई हो रहा है, बार बार टेम्परेचर बढ़ रहा है और डाउन हो रहा है और एनर्जी डाउन हो रही है तो ये उसके साथ पॉइंट ऐड ऑन कर जाएंगे। ये देखिए हमारे थंब का लोअर जॉइंट है, लोअर जॉइंट में सेंटर में पॉइंट आ जाता है गवर्निंग मसल का 14। ठीक है, दूसरा पॉइंट हमारे जो 2 पॉइंट इधर को आएंगे, ये देखिए नेल का किनारा और सेंटर को दोनों का इक्वल हाफ कर लीजिए, नहीं तो ये बोन देखिएगा, ये बोन जो सेंटर में गड्ढा है इसी के साइड वाली जो बोन उठी हुई इंडेक्स फिंगर की तरफ है, इसी से लगते हुए ये पॉइंट आते हैं। तो यहाँ पे आपका UB12 आ जाएगा, UB13 आ जाएगा। जैसे बोन से नीचे को मूव करेंगे तो एक आता है उसको छोड़ दीजिए, दूसरा पॉइंट आएगा, तीसरा पॉइंट आएगा, यानी UB12 एंड 13।
ये आपको एक तो जिसमें सांस लेने में परेशानी होती है अगर नाक बहरी होती है तो मुंह से लोग सांस लेते हैं, उसको ठीक करने का काम करेगा, ठीक है, और इजी करेगा। ये सब चीज़ें, ये सारे पॉइंट वो करना है आपको। सीडेड करने का तरीका ये रहेगा कि बियॉल मैग्नेट पेपर टेप में से येलो दिखनी चाहिए, स्किन को जो टच होनी है वो वाइट टच होनी है। देखिएगा विजिबिलिटी जो होती है वो येलो होनी चाहिए तो सीडेड कहलाएगा। आप मैं एक पॉइंट आपको अप्लाई करके दिखा दे रही हूँ, बाकी पॉइंट आप अपने आप अप्लाई कर लीजिएगा। जितने पॉइंट है उतने बियॉल मैग्नेट दोनों हाथों में लगा लीजिएगा, ठीक है, और फिर आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ये देखिए ये कर दिया है सीडेड। इस हाथ में मैंने कलर नहीं लगाया है, मार्क नहीं कर रहे हैं। मैं इस हाथ में आपको मेथी दाना अप्लाई करके दिखा दे रही हूँ। जिनके पास मेथी दाना है वो दोनों हाथों में मेथी दाना लगा लीजिए, जिनके पास बियॉल मैग्नेट है वो बियॉल मैग्नेट लगा लीजिए। ये देखिए बियॉल मैग्नेट को सीडेड कर दिया है और ये मेथी दाना लगा के दिखा दिया है। जब मेथी दाना पहली बार लगाते हैं तो इस तरह से 5 बार प्रेशराइज करके छोड़ दीजिएगा। अगर ये कंडीशन बच्चों में आ रही है, जो थोड़े छोटे बच्चे 10 साल से छोटे बच्चे हैं, तो उनको आप मेथी दाना लगा दीजिए। अगर वो निकाल भी देंगे तो कोई परेशानी नहीं है, और 1-2 घंटे भी लगाएंगे तब भी आराम हो जाएगा। वैसे और लोगों को जो लगाने के लिए है कि ये 12 से 14 घंटे लगा के रखिए, डेली लगाइए, और जब तक कि आपकी फीवर और रनी नोज़ की और सोर थ्रोट की प्रॉब्लम सॉल्व ना हो जाए। क्योंकि गले में सूजन आ जाना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करता है। एक तो गला दर्द कर रहा होता है, फिर क्या होता है ना तो खा पाते हैं ना निगल पाते हैं, और गले में दर्द होने की वजह से गले को लोग पकड़ कर भी बढ़ जाते हैं। गले में ऊपर लालीपन भी दिखाई देने लगती है गर्दन के ऊपर, और फिर जबड़ा चलाने में भी मुश्किल हो जाता है। तो जब तक आपकी सोर की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी तब तक आपका फीवर भी डाउन नहीं हो पाता है, क्योंकि फीवर बार बढ़ता चला जाएगा। तो ये पॉइंटों को लगा के अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करिए, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेगा, सब्सक्राइब करेगा, लाइक करेगा, ताकि लोगों को पता चल जाए आयुर्वेदिक के पेशे से सभी तरह की डिजीज़ को ट्रीट कर देते हैं, क्योर कर देते हैं, कंट्रोल कर देते हैं, रूट कॉज को ठीक कर देते हैं। फ्यूचर में दोबारा प्रॉब्लम नहीं होती, बस लाइफ स्टाइल को ठीक रखना होता है। और इस पीरियड में आपको ये ध्यान रखिएगा, पानी का इंटेक सही रखिएगा, ताकि पानी आप दिन भर में 3 लीटर पीना होता है वो 3 लीटर ज़रूर पीजिएगा। पानी के ज़रिए आपकी जो बॉडी के फीवर की जो इन्फेक्शन आ गया वो बाहर निकलेगा यूरिन के थ्रू, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा, और टेक केयर ऑफ़ योर हेल्थ। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू वेरी मच, और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, लाइक करना ना भूलिएगा, ठीक है, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगा।